राम राम। अगर आपके घर में टूटी हुई माला पड़ी है जिससे आप मंत्र जाप करते हैं, या फिर आपने अपने घर में तोता पाल रखा है, तोता पाला है तो उसको बिल्कुल भी आज़ाद ना करिएगा, क्योंकि वो उड़ने के लायक नहीं है। जानवर खा जाएगा तो भी दोष आपको है। जितना जीवन उसको ईश्वर से मिला है उसे भोगने दें, दोबारा तोता ना लाएं। तोते की तस्वीर या स्टैचू किसी तरह का घर में ना रखें। अगर ये चीज़ें आपके घर में है, टूटी माला, तोता, तोते का स्टैचू या तस्वीर, तो आपके बुध ग्रह खराब हो जाते हैं, व्यापार नहीं चलता, वाणी खराब हो जाती है, सोशल सर्कल आपका बिगड़ जाता है, बहन बेटी दुखी रहती है, वाणी दोष उत्पन्न होने लग पड़ता है। इन चीज़ों में सुधार करें, आपके बुध ग्रह बिना किसी उपाय के ठीक हो जाएंगे। इस वीडियो में दी गई जानकारी का लाभ आपको माता रानी की कृपा से होगा। जय माता दी।